सुजुकी हायाबुसा 2012 का मॉडल। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम टू यूनाइटेड ऑटो मोटर स्पोर्ट्स बाय उमर अशरफ। व्यूअर्स, आज हम आपके लिए लेके आए हैं सुजुकी हायाबुसा 2012 का मॉडल। आज इसके बारे में बात करेंगे, इसकी कुछ डिटेल्स आपको बताएंगे, इसका साउंड टेस्ट कराएंगे और इसकी प्राइस के बारे में बात करेंगे। व्यूअर्स, सुजुकी हायाबुसा की हिस्ट्री एक दफ़ा पहले भी मैंने एक वीडियो में बताई थी कि किसी दौर में वर्ल्ड फास्टेस्ट का टाइटल सुजुकी हायाबुसा के पास था और सुजुकी हायाबुसा एक नाम था कि सुजुकी हायाबुसा बहुत ज़्यादा फास्ट है। अब इस वक्त बहुत ज़्यादा नई प्रोडक्ट्स आ चुकी हैं, H2 आ चुका है, काफ़ी सारी नई प्रोडक्ट्स आ गई हैं जो ऑब्वियसली सुजुकी हायाबुसा से फास्ट हैं, बट फिर भी इसकी रोड प्रेजेंस बहुत ज़्यादा है। इसकी लुक्स आउट क्लास हैं, सेटिंग पॉस्चर, राइडिंग प्लेयर बहुत अच्छा है, तो इसकी अभी भी अपनी जगह है। सुजुकी हायाबुसा एक वाहिद ऐसी प्रोडक्ट है जो हमारे शोरूम पर आती है और वो हॉट सेलिंग केक है, फौरी तौर के ऊपर सेल हो जाती है। सुजुकी हायाबुसा की फर्स्ट जनरेशन इससे पुरानी वाली शेप थी। ये सुजुकी हायाबुसा सेकंड जनरेशन, जिसके अंदर टोटली इन्होंने शेप को चेंज किया सुजुकी ने। उसके अलावा डिज़ाइन चेंज किया, एरोडायनामिक्स चेंज किए, मीटर चेंज किए, ग्राफिक्स चेंज किए और अब इसकी थर्ड जनरेशन आ चुकी है। और अल्हम्दुलिल्लाह यूनाइटेड ऑटो मोटर स्पोर्ट्स ने 3 नए सुजुकी हायाबुसा 2021 के प्री बुक किए हैं। एक हमारे क्लाइंट हैं आमिर जुनेजो हैदराबाद से, एक उनके लिए, एक अभी पांड्यानी हैदराबाद से और एक मलिक ज़ुहैब कराची से। तो माशाल्लाह 3 हमारे पास सिंध से क्लाइंट हैं जिन्होंने नई जनरेशन 2021 बुक की है। और जब 2021 का बूसा आएगा तो इंशाल्लाह डेफिनेटली हम उसका भी रिव्यू लेके आएंगे। लेकिन अभी बात करते हैं इस 2012 के बारे में जो हमारे पास अवेलेबल है। व्यूअर्स, आपको दिखाते हैं इसका 360, इसकी डिटेल्स के बारे में बताएंगे और लास्ट में बात करेंगे इसकी प्राइस के बारे में। जी तो व्यूअर्स, आप देख सकते हैं इसकी फ्रंट लुक। सुजुकी हायाबुसा की फ्रंट लुक बहुत ज़्यादा अपीलिंग है, रोड प्रेजेंस इसकी बहुत ज़्यादा है। यही वजह है कि इसको बहुत ज़्यादा पसंद किया जाता है और आज भी बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो यही समझते हैं कि वर्ल्ड फास्टेस्ट एंड वर्ल्ड मोस्ट ब्यूटीफुल बाइक इज़ सुजुकी हायाबुसा। नो डाउट अबाउट इट्स ब्यूटी, वाकई ये बहुत ज़्यादा खूबसूरत बाइक है, बट वर्ल्ड फास्टेस्ट नहीं रहा, बट फिर भी बहुत ज़्यादा ही अच्छा खूबसूरत बाइक है। टॉप स्पीड की अगर बात कर लीजिए तो अप्रॉक्सीमेटली 300 से 312 किलोमीटर पर आवर करने की ये टॉप स्पीड की सलाहियत रखता है। अब नई जनरेशन जो आती है तो देखते हैं उसके अंदर टॉप स्पीड क्या आती है। फ्रंट टायर की बात कर लीजिए तो इसके ऊपर फ्रंट के ऊपर 120/60/17 का टायर लगाया गया है। फ्रंट के ऊपर हमें यहाँ पर एक प्रोजेक्टर हेड लैंप दिया जाता है और एक हेलोजन बल्ब दिया जाता है। राइट और लेफ्ट इंडिकेटर की ऑप्शन हमें फ्रंट नोज के अंदर दे दी जाती है। फ्रंट डिस्क की बात कर लीजिए तो फ्रंट के ऊपर ड्यूल डिस्क ब्रेक और ड्यूल पिस्टन कैलिबर की ऑप्शन दी जाती है। अपसाइड डाउन यहाँ पर हमें शॉक दे दिया जाता है। उसके अलावा इसके इंजन की बात कर लीजिए तो 6 स्पीड रिवर्स ट्रांसमिशन इंजन की तरह में दी जाती है। 197 हॉर्स पावर प्रोड्यूस करने की सलाहियत रखता है। इंजन की डिस्प्लेसमेंट की अगर बात कर लीजिए तो 1340 से इसके इंजन की डिस्प्लेसमेंट होती है। 4 स्ट्रोक EFI वाटर कूल के साथ डॉक इंजन यहाँ पर हमें दे दिया जाता है। इनलाइन 4 ये इंजन है। इस बाइक के अंदर एक्रा पावर के ड्यूल एग्जॉस्ट सिस्टम लगाया गया है। रेयर के ऊपर व्हील स्पूल्स लगाए गए हैं। ब्रांड न्यू मिशेलिन का रेयर के ऊपर टायर इंस्टॉल किया गया है। लाहौर रजिस्टर्ड ये बाइक है और काफ़ी अच्छी नीट एंड क्लीन कंडीशन के अंदर है। यहाँ पर आफ्टर मार्केट हमें सीट दे दी जाती है। उसके अलावा रेयर डिस्क की अगर बात कर लीजिए तो रेयर पे सिंगल डिस्क ब्रेक में सिंगल पिस्टन कैलिबर दिया जाता है। और रेयर टायर की अगर बात कर लीजिए तो रेयर के ऊपर 190/50/17 का टायर लगाया गया है। व्हील स्पूल्स इसके ऊपर लगे हुए हैं। एक्रा का ड्यूल एग्जॉस्ट लगा हुआ है। इसके ऊपर आफ्टर मार्केट सीट्स लगी हुई हैं। ट्रैक्शन पैड लगा हुआ है। नीट एंड क्लीन कंडीशन का बाइक, क्रैश कार्ड्स के साथ, इंजन कार्ड्स के साथ ये बाइक है।
और उसके अलावा अगर टचअप की बात कर लीजिए तो नोज़ और साइड के ऊपर थोड़ा सा टचअप इस बाइक के ऊपर मौजूद है, बट इसका टैंक और टेल टोटली 100% ओरिजिनल पेंट के अंदर है। ये एक हल्का सा स्क्रैच यहाँ पर मौजूद है। यूनाइटेड ऑटो मोटरस्पोर्ट्स की पॉलिसी रही है कि हमेशा से कोशिश हम ये करते हैं कि जो भी चीज़ हमारी इन्फॉर्मेशन के अंदर है वो हम अपने क्लाइंट से ज़रूर शेयर करें। और ये बाइक अच्छी कंडीशन का नॉन एक्सीडेंटेड बाइक है। इंजन की कंडीशन की गारंटी होगी, फ्रेम की, एक्सीडेंट की गारंटी है। बाइक माशाल्लाह बहुत अच्छी कंडीशन के अंदर है। फ्यूल टैंक की अगर बात कर ली जाए तो 21 लीटर फ्यूल की कैपेसिटी इस बाइक के अंदर मौजूद होती है। उसके अलावा मीटर की बात कर लीजिए तो मीटर में हमें 3 अदद मॉड्स दे दिए जाते हैं, A, B और C। उसके अलावा ट्रिप A, ट्रिप B की ऑप्शन दी जाती है, गियर्स की ऑप्शन दी जाती है, RPM, फ्यूल गेज, टॉप स्पीड और हमें टेम्परेचर की ऑप्शन दे दी जाती है। यहाँ पर हमें हाइड्रोलिक ब्रेक के साथ साथ हाइड्रोलिक क्लच भी यहाँ पर दिया जाता है। इस साइड के ऊपर हमें हैज़र्ड लाइट्स की ऑप्शन दी जाती है और डिपर की ऑप्शन दी जाती हैं, लो हाई की ऑप्शन दी जाती हैं, इंडिकेटर की और हॉर्न की ऑप्शन दी जाती हैं। जबकि इस साइड के ऊपर किल स्विच की आपको ऑप्शन दी जाती है। उसके अलावा आपको मोड्स की ऑप्शन दी जाती है जो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। और ओवरऑल बाइक की कंडीशन आप देख सकते हैं, इट्स इन ए गुड कंडीशन। अब चलते हैं जी इसके साउंड टेस्ट की जानिब और बात करते हैं इसकी प्राइस के बारे में। जी तो व्यूअर्स, ये आपने देखा कंप्लीट रिव्यू ऑफ सुजुकी हायाबुसा 2012 मॉडल, जिसमें बहुत सारे आफ्टर मार्केट पार्ट्स लगे हुए हैं। आपने वीडियो में ऑलरेडी देख लिया। बाइक की कंडीशन हम लोगों ने एग्जैक्टली आपसे शेयर की जो इस वक्त इसकी कंडीशन है। इसकी प्राइस के बारे में बात करते हैं तो जो व्यूअर्स, इसकी प्राइस जो डिमांड की जा रही है वो 23 लाख रुपए डिमांड की जा रही है। और इस बाइक को परचेज़ करने के लिए आप यूनाइटेड ऑटो मोटर स्पोर्ट्स, सर्कुलर रोड, रावलपिंडी पे विजिट भी कर सकते हैं या डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर्स पे हमें कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ने के बान।